तो भाई आज हम आपको मिलाने जा रहे हैं ऐसे आदमी से जो मतलब अपने मुंह से सारी गन्स की आवाज निकालता है। आप अच्छा खुद ही देख लीजिए। There's a shotgun. There's a machine gun. There's the base gun. Louder, man. तो भाई इस बंदे के लिए एक लाइक तो बनता है भाई। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर ही देना प्लीज। थैंक यू।